अपने चैनल सुनने में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हम ग्रेफाइड फर्नेस। और देखिए गाइस, फर्नेस होता क्या है वो मैंने इससे पहले ही जो वीडियो डाले थे उसमें बता रखा हूँ, फर्नेस एंड इसकी क्लासिफिकेशन। आप वहाँ पे जाके देख सकते हो, मैं आई बटन में आपको लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप जाके उस वीडियो को देख सकते हो और फर्नेस एंड क्लासिफिकेशन आप क्लियरली समझ लोगे क्या होता है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले क्या, ग्रेफाइड फर्नेस। तो ग्रेफाइड फर्नेस होता क्या है, सेम एज गैस ग्रेफाइड फर्नेस उसे कहते हैं तंदूरी पकाते हो ना, चिकन विकन, जो वही होता है ग्रेफाइड फर्नेस। और सिंपल फर्नेस होता है वो, उसमें क्या कुछ नहीं होता है गैस, बस मेटल का क्या होता है, रॉड होता है और नीचे से हम क्या करते हैं, कोल या किसी चीज़ को बर्न करते हैं या फ्यूल को, ऊपर क्या आता है, हीट ट्रांसफर आता है सेकेंडरी में। तो बस सिंपल जो हमारा होता है ना फर्नेस, जो सिंपल चूल्हा उला कह सकते हो उसे, वो ग्रेफाइड फर्नेस कह सकते हो उसे। ओके गाइस, तो ये ग्रेफाइड फर्नेस में 2 स्टेप होते हैं काम, उसके डायग्राम सहित हम एक्सप्लेन करेंगे। अभी तो बस मैं से बता देता हूँ क्या है, उसके बाद मैं डायग्राम सहित आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो देखो, यूज टू बर्न सॉलिड फ्यूल, जो सॉलिड फ्यूल होता है उससे बर्न करने के लिए हम जो यूज़ करते हैं ग्रेफाइड फर्नेस करते हैं। जैसे गैस तंदूरी जो बनाते हैं, जैसे तंदूरी बनाते हैं तो नीचे क्या करते हैं, हम कोल को बिछा देते हैं। कोल हमारा सॉलिड फ्यूल है। कोल को बिछाने के बाद क्या करते हैं, ऊपर हम रॉड का, आयरन के हम क्या करते हैं, लेयर बना देते हैं। मतलब आयरन का कुछ जाले टाइप लगा देते हैं, ऐसे जाले टाइप आयरन का होता है। उस पर क्या करते हैं, फिर तंदूरी आप जो खाते हो तंदूरी बंदूरी वो लगा देते हो, फिर उसे मतलब पका के खा जाते हो। या बहुत सारे टाइप के, तो हम डोसा वोसा होते हैं आजकल, डोसा भी बनाते हैं। ऐसे क्या करते हैं, ऊपर में हम तवा डाल देते हैं और नीचे हमारा कोल बंद करते हैं और यहाँ से हम क्या करते हैं, एक पंप रखते हैं, उसे हीट देते रहते हैं। तो पंप क्या होता है, पंप हमारा क्या करता है, कंबशन को तेज़ करता है, क्योंकि वो ऑक्सीजन सप्लाई करता है। तो कंबशन तेज़ होता है तो हमारा हीट ज़्यादा ट्रांसफर होता है, तो तवा जल्दी गर्म हो जाता है। ऐसे चलता है हमारा काम। तो ठीक है, इसमें क्या करते हैं, हम सॉलिड फ्यूल को बंद करते हैं। और ये क्या यूजफुल फॉर स्मॉलर फर्नेस, इसे स्मॉलर फर्नेस कहते हैं। मैंने जैसे कि यार यहाँ पे डोसा बना रहे हो, डोसा थोड़ी ना पावर प्लांट में, डोसे वाले फर्नेस पावर प्लांट में थोड़ी चलेगा। वहाँ तो कितने मेगावाट का पावर चाहिए हमें, इतने लंबे भैया। 30, आपको बता दो बॉयलर का साइज़ क्या होता है, 30 × 30 × 100 होता है मीटर। इस साइज़ के बॉयलर होते हैं, उसमें इतनी लीटर पानी आ सकता है, बताओ। उसके लिए आप ये वाला फर्नेस यूज़ करोगे, फिर तो आप वही करोगे बात की जो हमारा वो नहीं था, अकबर और बिरबल की खिचड़ी बनाओगे आप, कि पेड़ के ऊपर लगा दे, हीट ट्रांसफर कर रहे हो। तो ऐसा नहीं होगा हमारे पास। अब देखिए इसके वर्किंग क्या होता है। वर्किंग में हमारा 2 स्टेप है, इसके 2 स्टेप से वर्किंग होता है। पहला स्टेप जो हमारा गैसिफिकेशन, इन विच एयर इज सप्लाइड एट द बॉटम ऑफ द फ्यूल। गैसिफिकेशन करते हैं, जब बॉटम में हम एयर सप्लाई करते हैं वहाँ पे गैसिफिकेशन होता है। क्या करते हैं, गैसिफिकेशन होता है वहाँ पे जब हम एयर सप्लाई करते हैं एट द बॉटम ऑफ द फ्यूल में। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप जो लास्ट स्टेप, बर्न आउट ऑफ द फ्यूल टेक प्लेस। बर्न आउट जो फ्यूल होता है वो टेक प्लेस हो जाता है, जल जाता है। तो अब हम डायग्राम के साथ इसे समझते हैं। ठीक है, डायग्राम बना लिया है, अब हम करते हैं इसे डिस्कस। क्या है मेरा, ग्रेफाइड फर्नेस को। तो ग्रेफाइड फर्नेस जो हमारा, तो कुछ 4 स्टेप में चलते हैं। कितने, 4 स्टेप में चलते हैं। पहला क्या करता है, वो ड्राइंग होता है, सूखता है, फिर पैरालाइसिस होता है, फिर होता है चार बर्निंग, फिर होता है कूलिंग। अब देखिए ड्राइंग मतलब क्या होता है, सुखाना। जैसे मेरे पास मैंने कोल को डाला, ये मेरा कुछ डायग्राम ऐसे दिखता है मेरा, जो ग्रेफाइड फर्नेस होता है गाइस। हम इसे पूरे अच्छे से देखेंगे, अच्छे से समझेंगे इसे। तो पहले ड्राइंग ये समझ लेते हैं, ड्राइंग क्या होता है। ड्राइंग मतलब होता है कि सुखाना। जैसे कि मैंने यहाँ से प्राइमरी गैस और मैंने रिसाइकल गैस डाला। रिसाइकल गैस मतलब होता है O2 और प्राइमरी गैस मतलब नाइट्रोजन मिक्स, हर चीज़। तो मतलब ज़्यादा हम अमाउंट डालेंगे, दोनों देख, मैंने यहाँ पर दोनों बना रखा है। तो ब्लैक वाला लाइन जो वो शो कर रहा है रिसाइकल गैस को शो कर रहा है ब्लैक वाला लाइन। एंड प्राइमरी गैस को कौन शो कर रहा है, हमारा जो ग्रीन जो हमारा एरो है वो हमारा प्राइमरी गैस को शो कर रहा है। प्राइमरी में क्या हो जाएगा, हम सारे गैस को ऐड कर सकते हैं, कोई नॉर्मल एयर। और रिसाइकलिंग में थोड़ा सा ऑक्सीजन का मात्रा बढ़ा देंगे। ठीक है, मतलब रिसाइकल गैस मतलब हम डाल रहे हैं ऑक्सीजन। ओके, क्लियर इतना। अब देखिए पैरालाइसिस मतलब होता है क्या, पैरालाइसिस मतलब होता है, पैरो मतलब होता है यार, पैरो मतलब होता है फायर। पैरो मतलब क्या होता है, ग्रीक वर्ड है पैरालाइसिस। पैरो मतलब होता है फायर एंड लाइसिस मतलब होता है हमारा सेपरेटिंग, फायर को सेपरेट करना। दैट्स प्रोसेस नोन एज पैरालाइसिस। ये हमें पैरालाइसिस तभी देखने को मिलता है जब ये ऑर्गेनिक कंपाउंड या ऑर्गेनिक हम जो मटेरियल होता है उसे बर्न करते हैं। ऑर्गेनिक मतलब जिसमें कार्बन हो, उसे बर्न करेंगे तो हमें पैरालाइसिस प्रोसेस देखने को मिलेगा। चार बर्निंग क्या होता है, चार बर्निंग मतलब कोल को बर्न करते हैं, तब वो बर्निंग मतलब टोटली बर्न हो जाता है, हीट सेपरेट करने लगता है वो। अब कूलिंग, ठंडा हो जाना, ये तो पता है। यहाँ पर 4 प्रोसेस मिलेंगे। देखिए पहला प्रोसेस यहाँ पर होगा, जब फर्स्ट ये मेरा कोल इसमें एंटर किया। देखिए कोल मेरा एंटरिंग बाहर, ये एंट्री चैम्बर है, कोल एंटर किया। यहाँ पे क्या होगा, जब ये पहला मेरा जो नोजल है, इस नोजल जो अपर में हवा, प्राइमरी प्लस ये हमारा जो गैस रिसाइकल गैस है, दोनों मिलके जब ऊपर जाएगा, गैस ऊपर जाएंगे तो ये क्या करेगा, इसे ड्राई करेगा। फर्स्ट प्रोसेस ड्राइंग दिस कोल, ड्राई करेगा। उसके बाद जब सेकंड नोजल में पहुंचेंगे तो ड्राई होकर यहाँ पहुंचा। अब यहाँ पे क्या होगा, ये पैरालाइसिस हो जाएगा।
पैरालिसिस हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, पैरालिसिस मतलब क्या हो जाएगा, फायर सेपरेटिंग, यहाँ पे फायर सेपरेटिंग होना शुरू हो जाएगा। थर्ड एंड फोर्थ में यहाँ पे क्या होने लगा, यहाँ पे क्या होने लगा, ये 4 बर्निंग होने लगा, 4 बर्निंग करेगा और यहाँ से हीट सेपरेट हो जाएगा, हीट सेपरेट होगा, यहाँ से फिर गैस कूलिंग। ये जो था कोल का एकदम चैम्बर जो चला, प्रोसेस चला, ये चल के नीचे गिर गया, कूलिंग, ये ऐसे बाहर निकल जाएगा, जो राख है वो बाहर निकल जाएगा, ऐसे निकाल लेंगे। अब देखिए ऊपर क्या होता है, जब मैं ड्राइंग करता हूँ उसके बाद मेरा जो पैरालिसिस होता है प्रोसेस, तो यहाँ पे मेरे को N2 H2O N2CO और H2 देखने को मिलता है इस साइड में। और जो ये वाला मैंने कर्व बना रखा है, यहाँ पे मुझे बहुत ज़्यादा मात्रा में ये मेरा कौन सी प्रोसेस का है, ये मेरा 4 बर्निंग प्रोसेस का है। और यहाँ पे मेरे दोनों प्रोसेस का मिक्स होकर यहाँ पर सेपरेट हुआ था। और यहाँ पे मेरा लास्ट है, जब कूलिंग हो जाता है तो OTD हो जाता है रीजन। मैंने रीजन को 3 पार्ट में सेपरेट किया, ध्यान से देखिए। इस तरफ मेरा कौन सा ड्राइंग एंड पैरालिसिस का रीजन है, इस तरफ मेरा कौन सा है, इसलिए इसमें ड्राइंग जब होता है तो H2O भी देखने को मिल जाता है मेरे को, इसलिए मैंने ड्राइंग और पैरालिसिस में मैंने ये बता रखा है। और 4 बर्निंग में मैंने CO2, O2 और C, इसलिए C में S लगा दो, C सॉलिड मतलब कार्बन की मात्रा सॉलिड में, मतलब कार्बन के सूट पार्टिकल भी ऊपर जाएगा। इतना क्लियर है। अब देखिए इधर जो हो गया कूलिंग में, यहाँ पर O2 रिच, यहाँ पे कोई बर्निंग नहीं होगा, O2 रिच रीजन हो जाएगा, मतलब इस साइड में क्या होगा, ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा रहेगी एज कम्पेयर टू अदर गैस। और इधर बीच में क्या होगा, हमारा कार्बन एंड CO2 एंड O2 मिलेगा। और दिस साइड जहाँ पे ड्राइंग एंड हमारा पैरालिसिस चल रहा है प्रोसेस, यहाँ पे N2CO H2 N2 और H2O NO भी मिलेगा, ये सब में मिलेंगे। H2O का बता दिया मैंने, ड्राइंग करूँगा तो सूखेगा तो मॉइस्चर ऊपर ही तो जाएगा, मॉइस्चर गायब तो होने वाला नहीं है, कहीं तो कहीं हटेगा, बस कार्बन से मॉइस्चर हट जाएगा। कार्बन हटने के बाद मॉइस्चर तो ऊपर एयर में जाएगा ही जाएगा, तो वो मुझे यहाँ देखने को मिलेगा। और यहाँ पे मेरे को जब 4 बर्निंग होगा तो मुझे ये देखने को मिलेगा, कार्बन का सूट पार्टिकल O2 एंड CO2। अब यही हीट, ये जो मेन हीट है, ये मेरा मेन हीट होगा, ये फ्लू गैस का मेन चैम्बर होगा, मतलब मेन जोन कहेंगे। इसमें से बहुत ज़्यादा हीट ऊपर जाएगा और यहाँ पे बर्न आउट सारे जल्द खुल जाएंगे। और सेकेंडरी एयर हम प्रोवाइड करते हैं। देखिए यहाँ पर मैं प्राइमरी एयर रिसाइकल गैस डाला था। अब देखिए प्राइमरी एयर हम क्यों डालते हैं और रिसाइकल, प्राइमरी एयर और रिसाइकल गैस, सेकेंडरी गैस का मतलब समझिए। प्राइमरी गैस क्या होता है कि थोड़ा सा कंबशन में हेल्प करना, कितना मुझे बर्निंग आउट करवाना है उसके लिए होता है। जैसे आपने देखा होगा जो आजकल सुनार वनार होता है ना, तो वो पहले पंप का यूज़ करते थे, तो पंप यूज़ करते थे, जितना पंप को तेज़ करते थे उतना बर्निंग प्रोसेस तेज़ हो जाता था, तो वहाँ पर कंबशन तेज़ हो जाता था। सेम एज यहाँ पर हम क्या करते थे, हम प्राइमरी गैस को प्रोड्यूस करेंगे, जितना बर्न करना चाहिए उतना बर्न कर देंगे। और लास्ट में सेकेंडरी एयर हम इसलिए प्रोवाइड करवाते हैं बर्न आउट के प्रोसेस में, ताकि जो मेरा थोड़ा बहुत बच भी गया ना वो भी जल जाए, ताकि हम नहीं चाहेंगे कि हमारा कुछ वेस्ट हो। कार्बन पार्टिकल ऊपर जाएगा तो ऐसे ही एनवायरनमेंट को हार्म करने वाला है, तो हम चाहेंगे कि यार इसे बर्न करके यहीं पे ख़त्म कर दूँ। तो गैस ऐसे होगा और यहाँ से हमारा फ्लू गैस आउट हो जाएगा, जितनी हीट है वो बाहर निकल जाएगा। तो ये मेरा था कुछ ग्रेट फायर फर्नेस का प्रोसेस। गैस ठीक है, आपको अच्छा लगा होगा वीडियो में तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन जो साइड में लाल वाली घंटी उसको दबा देना, मंदिर में जैसे बजाते हो। और आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।